तुझे खुश मैं रखूंगा। तुम किससे ज्यादा प्यार करते हो? मैं तेरे होठों कौन तुम्हें सबसे ज्यादा डांटता है? देख सकता नहीं। घर में किसकी मर्जी ज्यादा चलती है? किसको तुम्हारे सारे सीक्रेट पता है? कौन तुम्हारी सारी जिद्दें पूरी करता है? कौन ज्यादा टेस्टी खाना बनाता है? घर का बॉस कौन है? तुम्हें सबसे ज्यादा प्यार कौन करता है?